दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कुत्ते हमेशा अपना जीभ बाहर निकालकर क्यों रखते हैं? आइए बताते हैं। दोस्तों, विशेषज्ञों का कहना है कि कुत्ते का शरीर बहुत ही गर्म होता है। ऐसे में वह खुद को ठंडा रखने के लिए कुत्ते अपना जीभ बाहर निकाल कर रखते हैं ताकि उनके शरीर का तापमान मेंटेन रह सके। दोस्तों, इस क्रिया को हम थर्मोरेगुलेशन कहते हैं। कुत्ते थर्मोरेगुलेशन के द्वारा अपना जीभ बाहर रखते हैं ताकि आंतरिक शरीर का तापमान सही से बना रहे। दोस्तों, क्या आपको यह फैक्ट पता था? हमें कमेंट में जरूर बताइएगा और इस चैनल का सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को पता चले।